आज हमारे साथ अनिल कुमार अस्थाना जी हैं जिनका शोल्डर फ्रोजन था काफी टाइम से, काफी पुराना शोल्डर फ्रोजन था। सर कब से प्रॉब्लम था आपको? करीब 8 महीने हो गया। 8 महीने से प्रॉब्लम था। आप सर कैसा हाथ उठ रहा है आपका पूरा? अब लगभग 90% मेरा हाथ उठ रहा है। 90% हाथ उठ रहा है। हाथ में कोई दर्द सर किसी प्रकार का? हल्का सा है और कुछ नहीं है। इलाज से संतुष्ट है सर? हाँ, हम बहुत 100%। 100% ठीक है। क्या बोलना चाहेंगे सर आप? नहीं, बहुत बहुत बधाई आपको, मुझको ठीक कर दिया। अच्छा, थैंक यू सर। परफेक्ट है ना आप? जी हाँ।